बंदर इस मुर्गे का काम तमाम करने वाला होता है। तभी यह रेड बुल उसे बचा लेता है। बंदर को रेड बुल पर बहुत गुस्सा आता है, लेकिन अपनी जान प्यारी होने की वजह से कुछ नहीं कर पाता। बंदर बदले की आग में जलने लगता है और एक बहुत बड़ा गड्ढा खोदने लगता है। एक दिन जब रेड बुल घास चरकर एक गड्ढे से पानी पीने आता है, तो मौका मिलते ही बंदर रेड बुल को उस गड्ढे में गिरा देता है और खुद एक पेड़ पर चढ़ जाता है। रेड बुल डूबने लगता है। तभी मुर्गा रस्सी डालकर रेड बुल को बाहर निकालता है। चुपके से बंदर भागने लगता है, लेकिन भागते हुए